क्या आपकी एलजी वॉशिंग मशीन भी नीचे से पानी टपका रही है? कहीं ये बफर सील की प्रॉब्लम तो नहीं? हमारे पास एक एलजी की मशीन आई थी जिसमें ठीक यही दिक्कत थी। हमने चेक किया तो इसकी बफर सील पूरी तरह से खराब हो चुकी थी, इसीलिए पानी लीक हो रहा था। पुरानी सील को आराम से निकाला और ये देखिए, ये है नई वाली चमचमाती बफर सील। इसे सही तरीके से फिट करना बहुत जरूरी है ताकि कोई लीकेज ना हो। हमने इसे एकदम परफेक्टली फिट कर दिया है। और अब देखिए, मशीन को चलाकर टेस्टिंग कर रहे हैं और पानी का एक बूंद भी नहीं टपक रहा है। प्रॉब्लम सॉल्व्ड। ऐसी ही और रिपेयरिंग वीडियोस के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।